Hey all you awesome people, people out there, welcome back to my channel. My name is Nirupama and I hope you all are doing great. Well, in today's video, I will be talking about celebrities again. So I will be sharing my experiences of flying with celebrities, famous personalities. Like I was a cabin crew, so I have flown with, I won't say a lot of celebrities, but few of them. So I thought of sharing my experiences with you all. I have already made a part one of this video where I shared my experiences of flying with 10 celebrities. And in this video, I will be talking about the rest 10 celebrities. So yes, that's what I'm gonna do. Also, the link for the first video, which I made on the same topic, it's here. You can click and watch it. Also, I will leave it in the description box below. So once you're done watching this video, you can watch the first one. All right? Okay. So without further ado, let's get started. आज के जो सबसे पहले सेलिब्रिटी हैं, जो कि मेरी फ्लाइट पे थे, उनका नाम है राजकुमार राव. Oh, he's so cute. I'm like विकी कौशल, राजकुमार राव एंड आयुष्मान खुराना. तो मुझे ये जो है ना एक्टर्स का जो ये लॉट है, आई रियली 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 लाइक देम. सो मुझे बहुत ज़्यादा मतलब दे लाइक सो क्यूट. सी लाइक व्हेन आई सॉ हिम एंड यू नो व्हाट, सो अगेन इट वाज अ बॉम्बे दिल्ली बॉम्बे फ्लाइट. मैंने कहा ना उसी फ्लाइट में मिलते हैं सेलिब्रिटीज. सो वो फ्लाइट थी, वो सेक्टर था. So he was sitting in the business class. I was working in the business class. So he was sitting on an aisle seat and main jump seat yahan thi. So it was like diagonally hum baithe hue the. And first row pe baithe hue the wo. To matlab mera ekdam view proper tha. Matlab ekdam you know ki main acche se nihar sakun unko. I'm like check out kar sakun. Why not? He's so cute. He's so adorable. So yeah. And he's an amazing actor. I don't have to say this. So main dekhti hu re. To he was there and I was so happy to see him. And he was traveling with his girlfriend, Chitralekha. Yeah, I know. I mean, she's very pretty. She's very sweet, pretty looking, you know, cute, like a doll, chuti si pyari si. But, you know, I would prefer agar wo akele travel kar rahe hote, you know, zyada interaction ka time milta. Kyunki isi reason ki wajah se maine unse baat zyada nahi kiya aur zyada matlab kaam se kaam rakha aur unko request nahi kiya ki you know thoda sa kheli mein aake baat karte hain, photo khichwate hain. Nahi bola maine, because he was so much into this girl and you know it was very sweet also, but wo itna matlab baatein karne mein lage hain, aise dono saath mein baithe hue hain and you know they were like so engrossed into each other, so maine unko disturb karna sahi nahi samjha. हालांकि वो जस्ट वेटिंग कि यार कभी मतलब वॉशरूम तो यूज़ करने आ जाओ कि मतलब तुमसे थोड़ा गुफ्तगुफ कर ले हम, बट वो भी नहीं हुआ. तो हाँ, बट ही वॉज वेरी अगेन वेरी स्वीट, वेरी हम्बल, वेरी डाउन टू अर्थ. तो एक अच्छा एक एक्सपीरियंस था, मतलब उनको फेस टू फेस देख लिया बस. नेक्स्ट सेलिब्रिटी जिनके साथ मैंने फ्लाई किया है, उनका नाम है रॉनित रॉय. एंड उनके साथ बहुत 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 फनी स्टोरी हुई थी. अगेन दिस फ्लाइट वॉज फ्रॉम दिल्ली टू बॉम्बे एंड बहुत फनी स्टोरी हुई थी. मैंने इसके बारे में स्टोरी टाइम में बनाया हुआ है, सो आई विल लीव इट ओवर हियर द लिंक, ओके, एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगी. सो बहुत ही फनी इंसिडेंट हुआ था उनके साथ में, इंसिडेंट हुआ था उनके साथ में. मतलब चलो थोड़ा सा बता देती हूँ. तो हुआ ये था कि वो मेरी फ्लाइट पे थे, ठीक है, एंड वो बिजनेस क्लास में ट्रैवल कर रहे थे. एंड आई वाज वी वर एक्चुअली ऑपरेटिंग ऑन एयरबस 330, ठीक है. तो इट्स अ ह्यूज एयरक्राफ्ट, इट्स लाइक बिगर देन बोइंग 737, ठीक है. तो वहाँ पे यू कैन से बिजनेस क्लास में चार क्रू काम कर सकता है. तो आई वॉज पार्ट ऑफ दैट टीम, ठीक है. तो आई वॉज लाइक वर्किंग इन दैट जोन ओनली. तो आई सॉ हिम एंड आई वॉज लाइक ओ माय गॉड. सो ना हमारा क्रू भी बड़ा एक्साइटेड हो गया, क्योंकि यू नो उन्होंने टीवी पे भी काम किया है, उन्होंने फिल्मों पे भी काम कर रखा है और उन्होंने काफ़ी अच्छा काम कर रखा है, ठीक है. तो सबसे ज़्यादा कोई उनको जानता होगा, मतलब जो मैं सबसे ज़्यादा उनको जानती हूँ, कसौटी जिंदगी के आता था तो उससे जानती हूँ मैं उनको ना. तो आई वॉज लाइक वेरी एक्साइटेड टू सी हिम कि वाओ ही इज़ देयर ऑन आर फ्लाइट. बहुत अच्छे से सबसे बात कर रहे थे. मैं ही गई थी उनके पास ऑर्डर लेने के लिए. सो मेरी क्रू थी, उसने भी कहा कि यार मैंने तो देखा है इनको, इनके साथ फोटो खिंचवानी है. मैंने कहा हाँ हाँ ठीक है करते करते. तो मैं ही गई हीरोइन बन के, ठीक है. एंड आई वॉज लाइक यू नो वॉट, थोड़ा सा उनको उनके बीते दिनों की याद दिलाते, यू नो कि उनको थोड़ा सा कि उन्हें लगे कि हाँ यार मैंने कुछ काम कर रखा है कि लोग मुझे उस काम की वजह से याद करते हैं या जानते हैं.
कसौटी जिंदगी मैंने बताया ना. तो मैं गई उनके पास और मैंने कहा कि सो आई वेंट अप टू हिम एंड आई वाज लाइक गुड आफ्टरनून मिस्टर ओबेरॉय. सो ही जस्ट लुक्ड एट मी एंड यू नो विद दैट लुक की व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट, मतलब कौन ओबेरॉय, किसकी बात कर रहे हो तुम. सो आई वाज लाइक कसौटी जिंदगी की. तो वो बोलते हैं कि दैट वॉज बजाज, मिस्टर बजाज. एंड आई कॉन्ट टेल यू हाउ एम्बैरेसिंग, लाइक स्टिल इफ आई थिंक अबाउट इट. कहते ना इसलिए ओवर स्मार्ट नहीं बनना चाहिए, इसीलिए तुमको ओवर स्मार्ट बच्चों नहीं बनना चाहिए क्योंकि तुम्हारी ऐसी चौपसी होती है. सो आई वॉज लाइक ओ गॉड मैं कहाँ जाऊँ, कहाँ छुपू यार. आई वॉज लाइक सो एम्बैरेस्ड एंड ऑफकोर्स मेरा मन तो हुआ कि यू नो ऐसे एयरक्राफ्ट में से छेद हो जाए, मैं नीचे धरती में जाके समा जाऊँ, बट वो तो हो नहीं सकता था, प्रैक्टिकली वो इज नॉट पॉसिबल. सो ऑफकोर्स मुझे कवर अप तो करना था. सो आई टोल्ड देम एक्चुअली माय क्रू एंड आई वांट टू क्लिक अ पिक्चर विद यू, सो इफ यू डोंट माइंड. सो लाइक या शो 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 एंड यू सो नाइस. वो उठने लग गए एंड मैंने कहा कि चलो मैं अभी खिंचवा लेता हूँ तुम्हारे साथ फोटो ना. तो मैंने कहा नहीं अभी नहीं, सीट बेल्ट साइन ऑन है, बाद में खिंचवाते हैं. लाइक आई टोल्ड यू आई एम सो डेडिकेटेड टू माय वर्क कि मैंने कहा नहीं सेफ्टी के साथ तो कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे हम, ठीक है. तो मैंने कहा नहीं अभी नहीं, सीट बेल्ट साइन ऑफ होने दो फिर हम क्लिक करवाएंगे फोटो. सीट बेल्ट साइन ऑफ होता क्या होता, तब तक तो लैंडिंग हो गई, ठीक है, एयरक्राफ्ट लैंड हो गया. एंड देन अगेन मैं अपने जो आई वॉज वर्किंग एज टू आर, तो जहाँ मुझे खड़ा हुआ जिस डोर पे, तो आई वॉज स्टैंडिंग एट माई डोर एंड थिंकिंग दैट कि शायद इससे भी, इस जगह से भी, इस दरवाजे से भी डिप्लेनिंग हो जाए, यू नो. बट ऐसा हुआ नहीं एंड ही वॉज सो स्वीट, ही वॉज स्टिल स्टैंडिंग एट द डोर, जो आगे वाले डोर से डिप्लेनिंग हुआ था, ही वॉज स्टैंडिंग देयर एंड ही वॉज जस्ट लुकिंग एट मी कि यू नो शुड आई वेट, फोटो खिंचवाई थी तुमको रिमेंबर. एंड दैट वॉज लाइक वेरी स्वीट कि मतलब उनको याद था, बट मेरे काम के प्रति मेरी शिद्दत, उसकी वजह से मैं वहाँ हिली नहीं. और जब तक सारे पैसेंजर डिप्लेन नहीं हो गए तब तक मैं वहीं खड़ी रही. आई वाज लाइक एंड देन माय क्रू वाज आल्सो टेलिंग मी दैट यू नो, वो बोल रहे थे कि तुम्हारे क्रू को किसी को पिक्चर खिंचवाना. मैंने कहा यार क्या बेवकूफ होना मैं भाई. और बट या ही वाज वेरी स्वीट, वेरी हैंडसम, बहुत मतलब यार बहुत मेंटेन कर रखा है उन्होंने अपने आप को. सो नेक्स्ट सेलिब्रिटी जो कि मेरी फ्लाइट पर थी, उनका नाम है अर्शी खान. सो या शी वाज देयर ऑन माय फ्लाइट. फ्लाइट थी दिल्ली लखनऊ, ठीक है. वो दो बार मेरी फ्लाइट में थी और दोनों बार वो लखनऊ उसकी सेक्टर पे ही थी एंड शी वॉज ट्रैवलिंग इन द बिजनेस क्लास. आपने अगर बिग बॉस देख रखा है तो यू विल नो हर फ्रॉम देयर. यस आई एम गिल्टी ऑफ वॉचिंग बिग बॉस. मैंने देखा है बिग बॉस, आई वॉन्ट से सारे सीजन फॉलो किए हैं बट मैंने देखा है बिग बॉस, कभी कभार देख लेती हूँ मैं एंड आई एम गिल्टी ऑफ इट. ओके फाइन, एंड ऑफ द स्टोरी, देखा है मैंने बिग बॉस. सो यू नो आई हैव, so I know that okay this is Arshi Khan. So her interaction, there was no interaction. Both the times I was working in the business class and she was sleeping throughout the flight. हालांकि जो sector होता है हमारा Delhi Lucknow, it's a very short sector. So उन्हें she was like you know she like just give me a blanket, उसको blanket दे दिया and then she was sleeping. दूसरी बार भी जब flight में blanket दे दो and सो गई. तो मतलब उन्होंने ऐसे कुछ interaction था, I don't have anything to say about her as in because there was no interaction, she was sleeping throughout, which is a good thing for the crew if the passenger is sleeping. So yeah, no demands, nothing as such. She deplaned and she was like smile ke unhone thank you bola and she deplaned. So aisa kuch to mujhe matlab aisa kuch khas to kuch matlab kehne ke liye nahi mere paas, but thi mere flight pe to bata diya maine. Next celebrity who was there on my flight thi London se Delhi और सेलिब्रिटी हैं इम्तियाज अली. ओके सो अगेन बिजनेस क्लास, आई वॉज वर्किंग देयर, ही वॉज सिटिंग इन माई जोन. सो द एयरक्राफ्ट वॉज बोइंग 777. सो यस बहुत बड़ा एयरक्राफ्ट होता है. सो बिजनेस क्लास में एक दो जोन टाइप्स हो जाते हैं. तो या ही वॉज सिटिंग ऑन माई साइड मेरे जोन पे. तो जब मैंने उनको देखा ना, मतलब मैं बॉडी हो चुकी थी, सब बैठ रहे थे एंड आई वॉज वर्किंग इन द गैली. तो मतलब जो ऑन ग्राउंड सर्विसेज होती है, लाइक आई टोल्ड यू अर्लियर दैट यू नो वेलकम बेवरेजेस होते हैं, ये सब चीज़ें करना होता है, तो वो सब मैं कर रही थी, ठीक है. एंड देन आई सॉ हिम लाइक इम्तियाज अली. सो ऑफकोर्स वो मतलब बहुत अच्छे डायरेक्टर है, देयर इज नो डाउट अबाउट इट. ओके लव आजकल बनाई है, वन बहुत अच्छी थी और उन्होंने जब भी मैट बनाई है तो उन्हें काफ़ी अच्छी मूवीज बनाई हुई हैं. तो हाईवे बनाई थी उन्होंने. सो या एक्चुअली ही नीड्स नो इंट्रोडक्शन. सो ही वॉज देयर ऑन माई फ्लाइट एंड आई सॉ हिम लाइक
एंड देन जब भी मैं उनके पास जाई थी आई वॉज लाइक मिस्टर अली मिस्टर अली मिस्टर अली. हमें सिखाया गया था कि यू नो यू विल ऑलवेज एड्रेस द गेस्ट विद देयर लास्ट नेम एंड विद द टाइटल ऑफ कोर्स. अवॉइड कॉलिंग देम सर मैम. यू नो उन्हें थोड़ा एक अच्छा फीलिंग आएगा कि अच्छा इफ यू नो देयर नेम सो इट फील्स नाइस. यू नो अगर मुझे कोई मेरे नाम से बुलाए तो मुझे अच्छा लगता है. यू नो सो दैट्स वाई दे यूज टू टेल अस. हमारे पास एक जो मैनिफेस्ट आता था जिसमें सारे पैसेंजर्स के सीट नंबर नाम होते थे तो उससे भी हम पढ़ सकते थे. तो एटलीस्ट बिजनेस क्लास और फर्स्ट क्लास में था कि यू हैव टू एड्रेस द गेस्ट विद देयर नेम ओके लास्ट नेम एंड अ टाइटल. सो मिस्टर अली वॉज देयर. सो आई वॉज लाइक एवरी टाइम व्हेन आई वॉज गोइंग देयर यू नो टू आस्क हिम फॉर समथिंग और टू सर्व हिम समथिंग लाइक मिस्टर अली मिस्टर अली. तो ही वॉज वेरी स्वीट. मतलब मेरे दिमाग में था कि क्या पता मुझे मूवी में ले लें अपनी किसी. तो इसलिए मैं ना बहुत मिस्टर अली कर रही थी है ना. एंड मेरा भी हिडन मोटिव था उसमें. बिफोर ही वेंट ऑफ टू स्लीप ही टोल्ड मी दैट व्हेन आई विल गेट अप आई वांट टू वाटर बॉटल्स ऑफ 1 लीटर. सो आई वाज लाइक क्या करेंगे मतलब इतने पानी का. मैंने कहा चलो ठीक है फाइन. सो उसके बाद वो सो के उठे एंड जैसे उन्होंने कहा था तो मैंने उनको जाके 2 बॉटल्स दे दी. एंड उसके बाद यू वोंट बिलीव उन्होंने वो तीनों पानी की बॉटल खत्म कर दी. मतलब पी मुझे लगा पता नहीं क्या नहाएंगे क्या करेंगे उस पानी से. तो इतना खराब पानी था. मतलब मुझे पता है कि सुबह उठ के पानी पीना चाहिए पर 2 लीटर पानी तो मतलब पीना इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल फॉर मी. आई डोंट नो अबाउट अदर्स बट उन्होंने लिटरली 2 लीटर पानी पी गए ठीक है. एंड देन ही वेंट टू द वॉशरूम ऑफकोर्स. सो जैसे ही वो वॉशरूम से बाहर आए मैंने सोचा कि यार अब तो मतलब फ्लाइट लैंड होने वाली है ब्रेकफास्ट सर्विस के बाद तो मतलब कोई पॉइंट तो है नहीं. लगता तो नहीं है इनकी हरकतों से कि मुझे साइन करने वाले किसी मूवी के लिए. तो क्या करूँ तो मैं सोचा एक फोटो खिंचवा लेती हूँ क्योंकि वो बहुत अच्छे पैसेंजर थे ठीक है. अब ये नहीं कि सेलिब्रिटी सेलिब्रिटी हाँ सेलिब्रिटी है मतलब एवरीबडी नोज हिम. इट्स नॉट दैट इफ अ पैसेंजर इज नाइस सो आई विल गो एंड क्लिक पिक्चर विद हिम बट ही इज अ नोन फेस ही इज ग्रेट एट हिज वर्क सो आई हैड टू गेट अ पिक्चर क्लिक विद हिम. मैं नहीं चाहती थी कि मेरी पिछली गलतियों की तरह कि मैं जहाँ पिक्चर क्लिक करवाते करवाते रह गई मैं यहाँ पे भी रह जाऊँ. तो मैंने थोड़ा सा हेजिटेट होके मैंने उनसे कहा कि यू नो. सो ही वॉज वेरी नाइस वेरी स्लीपी ही वॉज एंड ही वॉज वेरी नाइस. उन्होंने फोटो क्लिक करवा लिया एंड ही वॉज वेरी नाइस गेस्ट आई मस्ट से. सो व्हेन आई से नाइस गेस्ट मेरा मतलब है नॉट डिमांडिंग ठीक है. जो खून ना चूसे ना क्रू का वो होता है अच्छा पैसेंजर नाइस पैसेंजर. सो ही वॉज लाइक वन ऑफ दोज. एंड कुछ नहीं फिर उसके बाद बैठ गए उन्होंने ब्रेकफास्ट किया एंड देन ही लैंडेड. एंड जो उनकी ईटिंग हैबिट्स देख के मुझे लगा ना कि यार ऐसे होने चाहिए ईटिंग हैबिट्स. मतलब सुबह उठ के पानी पियो इतना सारा खाना भी उन्होंने ज़्यादा चटपट नहीं खाया. यू नो देख के लगा कि हाँ यू नो यू हैव टू फॉलो अ सर्टन डाइट वे यू डोंट डाइट डाइट यू डोंट ईट नथिंग बट येस ईट थोड़ा सा मॉडरेशन में एंड अच्छा खाना खाओ. तो वो मुझे देख के उनसे सीखने को मिला जो कि मैं घर आके भूल गई एंड आई वॉज बैक टू माई नॉर्मल ईटिंग हैबिट्स. नेक्स्ट सेलिब्रिटी जो कि मेरी फ्लाइट पे थे उनका नाम है नीरज गाबा. अगर आपने इंडियाज नेक्स्ट टॉप मॉडल देखा है सो यू विल नो हिम. ही वॉज वन ऑफ द मेंटोर. मैंने सारे सीजन देखे उसके तो मैंने मुझे पता है कि अच्छा ही वॉज देयर. एंड मुझे मतलब मुझे काफी अच्छा लगता था उनका जो एनर्जी होती थी एंड यू नो आई रियली लाइक हिज पर्सनैलिटी देयर. सो व्हेन आई सॉ हिम ऑन माई फ्लाइट आई वॉज लाइक आई वॉज वेरी एक्साइटेड टू सी हिम. एंड द सेक्टर वॉज दिल्ली बॉम्बे. ही वॉज सिटिंग इन इकोनॉमी एंड मैंने उनको देखा द एयरक्राफ्ट वॉज एयरबस 330. आई वॉज वर्किंग इन इकोनॉमी तो ही वॉज सिटिंग ऑन माई साइड. मैंने सर्विस वगैरह सब किया एंड सर्विसेज के बाद फिर मेरे को जल्दी से सब बोल देते थोड़ी से मुझे कि आपसे बात करें. सो आई टोल्ड हिम लाइक एक्सक्यूज मी आई यू नो व्हाट आई एम गोना आस्क. सो ही वाज लाइक ओके. सो हम लोग गैली की तरफ आए एंड उनसे मैंने बात किया. मैंने कहा आई सॉ यू इन इंडियाज नेक्स्ट टॉप मॉडल एंड सारे कॉम्प्लीमेंट्स दिए कि मुझे बहुत अच्छा लगा आप जिस तरीके से अपने आपको कंटेक्ट करते हो आपकी पर्सनैलिटी एंड एनर्जी एंड दिस एंड दैट सारे कॉम्प्लीमेंट्स मैंने दे दिए उन्हें. तो ही वाज लाइक थैंक यू सो मच. Also, he told me that, you know, when he started his career, so he started as a cabin crew. So he has worked as a cabin crew. And I was like, oh, that's why. So I was very happy to know the fact. So wo cheez tha. Fir uske baad maine photo click karwaya unke saath. He was very sweet. And he was like, okay, thank you. Maine kaha aur maine उस टाइम पे ना चल रहा था मतलब एक सीजन चल रहा था ठीक है. सो मैंने बोला कि अच्छा कौन निकलने वाला है कौन क्या. तो इज लाइक आई कांट टेल यू दैट इट्स ओके फाइन. सो नेक्स्ट सेलिब्रिटी जो कि मेरी फ्लाइट पे थे उनका नाम है परेश रावल. सो
I was personally very excited to see him. मतलब he is an outstanding actor. मतलब कौन नहीं होगा उनको देख के यार. He's amazing at his work. Comedy कह लो, intense acting कह लो, emotional जो भी होती हैं, सारे जो 9 रस हैं उनमें कूट कूट के भरे हुए हैं. बहुत अच्छे से वो पर्दे पे दर्शाते हैं. So no doubt about that. So when I saw him on my flight, it was again Bombay का, I think it was Bombay Delhi, the sector was, and again it was the aircraft was Airbus 330, और वो आगे बैठे हुए थे, मैं भी आगे काम कर रही थी, और उस टाइम पे संजू रिलीज हुई थी, तो संजू में उन्होंने काम किया है, उन्होंने सुनील दत्त का रोल प्ले किया था संजू में, तो and of course it was a hit, ठीक है, so we thought कि you know let's do something for him, you know because he's such a nice person, because फ्लाइट पे बहुत हम्बल, बहुत स्वीट, यू नो कहते हैं ना बहुत सादगी जो होती है किसी इंसान में, तो उनमें वो थी. तो वी वर लाइक यू नो लेट्स डू समथिंग स्पेशल फॉर हिम. तो हमने कुछ एक जो हमारी पेस्ट्री होती है उसका बना के, फिर हमने हमारे पास हॉट चॉकलेट होता था तो उसका पाउडर होके उसको मिक्स करके ऐसे हमने लिखा यू नो संजू करके एंड ऑल ऑफ दैट. वी डेकोरेटेड द होल थिंग फॉर हिम एंड देन वी कॉल हिम कि सर प्लीज आपके लिए कुछ छोटा सा सरप्राइज हम लोगों ने प्लान किया है. तो फिर उनको दिखाया, ही वॉज वेरी हैप्पी टू सी हिम, यू लाइक ओ थैंक यू सो मच, ही वॉज सो. देन हमने सारे कॉम्प्लीमेंट्स दिए उनको कि आप तो बहुत अच्छे एक्टर हो ही, एंड संजू में आपका काम हमें बहुत अच्छा लगा, लाइक जेन्युइनली आई लव इट. मतलब बहुत कन्विंसिंग थी उनकी एक्टिंग उसमें. सो यू नो सारा वो चीज़ें करा, फिर उनके साथ फोटो भी क्लिक कराई मैंने, और उसे मैं अच्छी लगी थी. एंड देन ही डिप्लेन, सो इट वॉज अ वेरी स्वीट नाइस फ्लाइट एंड वेरी स्वीट नाइस गेस्ट वॉज देयर ऑन आर फ्लाइट. सो नेक्स्ट सेलिब्रिटी वॉज देयर ऑन माई फ्लाइट, एक्चुअली 3 लोग साथ में थे. सो मिर्जिया मूवी आई थी इफ यू रिमेम्बर, जिसमें सोनम कपूर के भाई थे हर्षवर्धन कपूर, एंड द हीरोइन वॉज देयर एंड द डायरेक्टर ऑफ द मूवी राकेश ओम प्रकाश मेहरा वॉज देयर. सो अगेन दिस फ्लाइट वॉज फ्रॉम डेली टू बॉम्बे एंड आई बिलीव वो कुछ प्रमोशंस के लिए आया हूँ उस टाइम पे. सो वो बिजनेस क्लास में बैठे हुए थे, आई वॉज वर्किंग इन द सेम एरिया सेम जोन. द एयरक्राफ्ट वॉज ऑन ग्राउंड, द बॉर्डिंग वॉज गोइंग ऑन एंड देन मिस्टर मेहरा ही केम टू द गैली, ठीक है, एंड मैं अपना काम कर रही थी. मतलब इतना डेडिकेशन के साथ मैं अपना काम कर रही थी ना कि मतलब कौन है ये इंसान, कौन खड़ा है, आई डोंट नो दिस पर्सन. इट वॉज लाइक दैट, आई न्यू हिम, लाइक हाँ मुझे पता था कि कौन है ये, बट मुझे मतलब इतने लाइक आई टोल्ड यू ऑन ग्राउंड इट इज़ क्रेजी, स्पेशली बिजनेस क्लास में तो मतलब इतना पागलबंदी होती थी क्योंकि तुमको सब चीज़ें करना है, बॉडिंग करवानी है, ये वो सो फलाना, वेलकम ड्रिंक डाल न्यूज़ पेपर ब्ला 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 ब्ला, तो सारी चीज़ें हैं, फिर गैली का सामान है, उसको टैली भी करना है कि सही सब चीज़ें आई, तो मतलब बहुत ज़्यादा चीजें होती हैं जिसका आपको ध्यान रखना पड़ता है. तो तुम्हारे पास टाइम नहीं है कि हेलो सर करो उस टाइम पर, हेलो सर एंड देन यू हैव टू गेट बैक टू वर्क. सो आई वाज डूइंग दैट, सो ही वाज जस्ट लाइक यू नो ही आस्क्ड मी फॉर अ ग्लास ऑफ वाटर, तो मैंने उनको पानी दिया एंड देन अगेन आई वाज बैक टू माय वर्क. सो देन आफ्टर दैट ही वाज लाइक यू नो सो व्हाट्स अप एंड आई वाज लाइक नथिंग इज अप, द एयरक्राफ्ट इज ऑन ग्राउंड. एंड जब ये बोला मैंने, उसके 1 सेकंड बाद ही मुझे रियलाइज हो गया कि मैंने क्या बोला. And he also looked at me like this ki okay. And then mujhe realization ho gaya ki this is the reason why I don't get movies, you know. Koi farak nahi padta kitne bhi celebrities ke saath main fly kar lu, nahi milne wali mujhe koi movie. Aise reply karenge to nahi milega. But then he after that he also started laughing and then wo apne seat pe wapas chale gaye. So yeah, that was the interaction I had with him. Stupid girl. So uske baad जहाँ तक रही हीरो हीरोइन की बात, तो कुछ नहीं, उनके ऑर्डर्स लिए नॉर्मली काम करते रहे. अगेन जो बॉम्बे फ्लाइट्स होती थी बहुत हेक्टिक फ्लाइट्स होती थी, तो यू नो जब तक आप मतलब बहुत सारा काम होता था एंड द टाइम यूज टू बी थोड़ा सा कम, तो इसलिए अपना काम खत्म किया एंड देन लैंडेड एंड थैंक यू बाय. सो नेक्स्ट सेलिब्रिटी जो कि मेरे फ्लाइट पे थे, उनका नाम है हरभजन सिंह और वो अपनी श्रीमती के साथ ट्रैवल कर रहे थे गीता बसरा. सो दीज टू वर देयर ऑन आर फ्लाइट, सेक्टर था डेली अमृतसर, बहुत छोटी, बहुत बहुत छोटी फ्लाइट होती है, ठीक है. सो ऑन ग्राउंड था एयरक्राफ्ट, उन्होंने बोर्डिंग किया एंड देखा तो वो फर्स्ट सीट पे, फर्स्ट रो पे बैठे थे एंड आई सॉ हिम लाइक ओ आई एम नॉट अ लाइक क्रिकेट क्रिकेट फैन, बट देन या आई नो दीज पीपल, लाइक ऐसा भी इतना भी गवान नहीं हूँ मैं कि मुझे क्रिकेटर्स नहीं पता है. तो यू नो आई सॉ हिम लाइक ओ माई गॉड एंड देन शी वॉज ऑल्सो, उन्होंने शी वॉज एन एक्ट्रेस, उन्होंने कुछ मूवीज में काम भी कर रखा है. तो क्या, तो ज़्यादा कुछ इंटरेक्शन था नहीं बिकॉज अगेन आई वॉज वर्किंग इन इकोनॉमी, बट जो चीज़ मुझे लगी वो ये था कि दिस पर्सन, मतलब जो उनकी वाइफ थी गीता बसरा, शी वॉज सिटिंग ऑन द फर्स्ट रो फर्स्ट सीट, ठीक है, 1A में बैठी हुई थी और शी वॉज सिटिंग लाइक दिस एंड आगे क्या होता है, एक वॉल सी होती है तो उसके आगे कोई सीट है नहीं,
तो उन्होंने क्या किया ना, अपना मतलब पैर ऐसे ऊपर रखा वैसे क्रॉस करके दीवार पे ऐसे रख के बैठ गए, जो कि मुझे ना बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। बिकॉज तुम्हारा घर नहीं है ये, ठीक है, एयरक्राफ्ट है ये, मतलब दिस इज लाइक देयर सम थिंग्स कॉल्ड बेसिक एटिकेट्स एंड दिस इज नॉट समथिंग विच अ पर्सन विद एटिकेट्स विल डू। सो आई डिड नॉट लाइक इट, आई डोंट अप्रिशिएट इट। जो भी हो तुम, यू शुड नो हाउ टू कंडक्ट योर सेल्फ इन द पब्लिक आई, यू कान बी जस्ट लाइक यू नो। सो या दैट वॉज समथिंग विच आई रिमेंबर फ्रॉम दैट फ्लाइट। उसके बाद तो ज़्यादा इन्फेक्शन हुआ नहीं, जैसे मैंने आपको बताया छोटी फ्लाइट थी, मैं अपने इकोनॉमी में चली गई और अपना जो भी डिप्लेन हो गए। एंड या दैट वॉज अ स्मॉल दिस थिंग इनकाउंटर विद अनदर सेलिब्रिटी। नेक्स्ट पर्सनैलिटी जो कि मेरी फ्लाइट पे थे, उनका नाम है राघव जुयाल। सो ही वॉज इन डांस इंडिया डांस, ही इज एन आउटस्टैंडिंग डांसर, उम्दा डांसर है वो, और वो एंकरिंग भी करते हैं, उन्होंने फिल्मों में भी काम किया है। सो या ही इज नोन पर्सनैलिटी, पीपल नो हिम। सो आई वॉज वेरी हैप्पी टू सी हिम बिकॉज ही इज अ ग्रेट डांसर, बहुत फनी है वो, और वो उत्तरांचल से है तो इसलिए थोड़ा एक होता है ना पहाड़ी कनेक्शन। सो मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गई उनको देख के। एंड जो फ्लाइट पे वो थे, दैट वॉज दिल्ली देहरादून, अगेन शॉर्टेस्ट फ्लाइट, शॉर्टेस्ट फ्लाइट, मतलब काम करे इंसान ही जाके किसी बंदे से आके बात करे, मतलब क्या करे। एंड मैंने कहा यार ये फ्लाइट भी पनौती निकली, बट यू नो इट वॉज इट आई वॉज हैप्पी टू सी हिम। एंड देन थोड़ा बहुत ही वो इंटरेक्शन हेलो हाय वाला ही हुआ था, एंड डिप्लेनिंग के टाइम पे भी वो मेरे डोर से गए थे, बट मेरे इतनी हिम्मत नहीं हुई कि मैं उनको रोक के बोलूँ बिकॉज बाकी पैसेंजर्स थे पीछे एंड दे वर वेटिंग टू डिप्लेन एंड ऑल ऑफ दैट। बट ही इज लाइक टॉल, ही इज रियली टॉल, लाइक ही इज आई वोंट कॉल हिम स्किनी बट ही इज वेरी स्लिम एंड ही इज वेरी टॉल एंड क्यूट लुकिंग गाय, आई लाइक हिम। सो या ही वॉज देयर ऑन माई फ्लाइट। आई विश दैट वॉज नॉट अ देहरादून फ्लाइट, थोड़ी लंबी फ्लाइट होती ना तो गप्पे शप्पे मारते, थोड़ी गढ़वाली में बात कर लेते यार, बट कोई बात नहीं। सो नेक्स्ट सेलिब्रिटी जो कि मेरी फ्लाइट पे थे, उनका नाम है प्रकाश पादुकोण। वो दीपिका पादुकोण के पिताजी हैं और अपने समय पे वो बहुत बड़े बैडमिंटन प्लेयर रह चुके हैं। इनफैक्ट वंस अपॉन अ टाइम ही वॉज लाइक नंबर वर्ल्ड्स नंबर वन बैडमिंटन प्लेयर। सो येस, सो ही इज़ अ नोन पर्सनैलिटी एंड ही वॉज देयर ऑन माई आर फ्लाइट। उनके साथ उनके वाइफ भी ट्रैवल कर रहे थे, बैंगलोर से बॉम्बे आ रहे थे। सो ही वॉज देयर एंड आई वॉज लाइक वेन आई सॉ हिम आई न्यू दैट ओके दिस इज दिस पर्सन। सो ही वॉज अगेन वेरी स्वीट एंड वेरी नाइस। एंड वेन पायलट गॉट टू नो दैट दे आर देयर ऑन आर फ्लाइट, सो ही टोल्ड मी दैट गिव माई रिगार्ड्स टू मिस्टर पादुकोण, टेल हिम दैट आई एम अ ह्यूज फैन, आई कांट कम आउटसाइड, लाइक आई कांट टॉक टू हिम इन पर्सन राइट नाउ एज आई एम फ्लाइंग द एयरक्राफ्ट, बट गिव माई रिगार्ड्स टू हिम। सो आई वेंट अप टू हिम, आई टोल्ड हिम दैट पायलट हैज गिवन हिज रिगार्ड्स टू यू एंड इट्स आर प्लेजर टू हैव यू विद अस। सो ही वॉज वेरी नाइस, यू नो बहुत ही अच्छी सौम्य सी स्माइल थी उनके चेहरे पे, एंड ऐसा कुछ वो नहीं था कि ओ आई एम दिस बिग यू नो स्पोर्ट्समैन और मेरी बेटी इतनी बड़ी स्टार है, ऐसा कुछ उनमें गुरु नहीं था। उनके भाई भी उन्होंने ज़्यादा बिल्कुल भी फिनिकी नहीं थे, विच आई लव अबाउट द पैसेंजर्स, जो बिल्कुल भी फिनिकी नहीं होते हैं। तो बिल्कुल भी ऐसा कुछ नहीं था कि नहीं मुझे ऐसे ही चाहिए वैसा ही चाहिए या पोक करना ज़्यादा ये है, ऐसा कुछ नहीं था। सो ये एक और सेलिब्रिटी थे जो कि मेरी फ्लाइट पे थे, एंड और भी होंगे आई एम श्योर जो कि मुझे याद नहीं आ रहा है, बट दीज वर द 20 सेलिब्रिटीज हु वर देयर ऑन माई फ्लाइट, जिनके साथ मैंने फ्लाई किया है। 10 के बारे में मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ अपनी प्रीवियस वीडियो में, सो मैं लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो प्लीज देख लीजिएगा वो वीडियो भी। एंड या गाइज, दैट्स प्रीटी मच इट फॉर दिस वीडियो। आई रियली रियली होप दैट यू इंजॉय माई स्टोरी टाइम वीडियोज, आई लव मेकिंग इट फॉर यू ऑल। मैं जब कॉमेंट्स पढ़ती हूँ मुझे बहुत अच्छा लगता है, तो प्लीज़ आपने अगर ये वीडियो देखी हो और अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगेगा पढ़ना आपके कॉमेंट्स एंड मुझे और एंकरेज करते हैं आई वुड से दैट टू मेक मोर वीडियोज़। सो प्लीज़ ड्रॉप अ कॉमेंट इन द कॉमेंट सेक्शन बिलो। ऑल्सो इफ यू लाइक दिस वीडियो then don't forget to like, share and subscribe to my channel. Press the bell icon next to the subscribe button so that you will be notified next time I upload a video. And yeah, that's pretty much it for this video. I shall see you in my next one. Take care.